हे गाइस अस्सलाम वालेकुम एबीके इस हियर। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ किस तरह आप ब्रिज कैम्प कर सकते हैं इरेंगल में और ब्रिज के ऊपर कैसे चढ़ सकते हैं। तो वीडियो शुरू होने से पहले आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और बेल आइकन को दबा दें। और इस वीडियो में मेरे से एक गलती हो गई है, जो जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था तो इंटरनेट साउंड रिकॉर्ड ही नहीं हुआ, तो उसके लिए थोड़े आप लोग को कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं मैं ब्रिज में आ चुका हूँ। तो सबसे पहले आपने पिलर्स के ऊपर चढ़ना है, जिस तरह इस टाइप के जो पिलर बने हुए हैं जहाँ पे आप चढ़ सकते हैं। अगर आप जंप करेंगे तो वापस आप गिर सकते हैं। इसी तरह आपने नेक्स्ट पिलर इसी के ऊपर चढ़ना पर जाकर और यहाँ पे इस तरीके से खड़े होकर यहाँ पे जंप करना है। अगर आप मेरी फुल वीडियो देखते हैं, मे बी आपका फर्स्ट टाइम हो जाए, यहाँ पे आपको थोड़ा सा डैमेज मिलेगा बट कुछ नहीं होता। आपने दोबारा से ऊपर जाना है इसी पिलर पे। यहाँ पे आपने ऊपर तक जाके लास्ट तक खड़े होके राइट साइड पे अरे कहना क्या चाहते हो? जॉयस्टिक को आगे करके डबल जंप करना है। ये देखिए मैं चढ़ गया हूँ। मैं आपको स्लो मोशन में दोबारा करके दिखाता हूँ। आपका फुल फोकस मेरी जॉयस्टिक पे होना चाहिए। ये देखिए मैंने अपनी जॉयस्टिक को थोड़ा सा आगे करके डबल जंप कर दिया। और अब बस आपने जंप के बटन पे क्लिक कर ही जाना बार बार, ठीक है। वो ऑटो डबल जंप हो जाएगा, ठीक है। बस ये देखें यहाँ आ चुका हूँ। आप यहाँ पे ब्रिज कैम्प कर सकते हैं अपने टीममेट्स को, पूरा स्क्वाड यहाँ पे वाइप हो सकता है इजीली। तो अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को थोड़ा सा सॉरी बस लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। ओके, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़। जलसे ते नचने ते मेरा अज जी करदा कप्तान हां दे जलसे ते नचने ते मेरा अज जी करदा कप्तान हां दे जलसे ते नचने ते मेरा अज जी करदा कप्तान हां दे जलसे ते नचने ते मेरा अज जी